एक खूबसूरत हरा मैदान है, आसमान नीला है और हल्की धूप चमक रही है। एक बहुत बड़ा 7 रंग वाला तोता एक पेड़ की डाल पर बैठा है। उसकी पंख खुले हैं, लाल, नीला, पीला, हरा, नारंगी, बैंगनी और सफेद। हर रंग चमक रहा है। नीचे 3 छोटी छोटी लड़कियां खड़ी हैं, 5 से 7 साल की, रंग बिरंगे कपड़ों में। वो हंस रही हैं, उंगली से तोते की तरफ इशारा कर रही हैं। एक लड़की कह रही है, देखो, यह तो जादू वाला तोता लगता है। सबके चेहरों पे मुस्कुराहट है। दृश्य बिल्कुल वास्तविक लगता है।